कहानी बारिश का श्राप। बारिश की काली रात थी। एक गरीब आदमी पेड़ पर बने अपने छोटे से घर में अकेला रहता था। नीचे पूरा गांव पानी में डूब चुका था, बस वही पेड़ बचा था। लेकिन उस रात उसने नीचे से किसी के रोने की आवाज सुनी। बचाओ बचाओ। वो टॉर्च लेकर झुककर देखने लगा, पर पानी में कोई चेहरा नहीं, सिर्फ दो लाल आंखें तैर रही थी। अचानक पानी से एक सड़ी गली लाश ऊपर चढ़ने लगी। उसके हाथ पेड़ की डाल पकड़कर सीधा उसके घर के दरवाजे तक पहुंच गए। लाश ने फुसफुसाकर कहा, ये पेड़ मेरा है। आदमी पीछे हटने ही वाला था कि पेड़ की डाल टूट गई और घर समेत वो सीधे पानी में गिर गया। पानी में उसकी चीख सुनाई दी और फिर सब शांत। सुबह जब लोग देखने आए, पेड़ खाली था, लेकिन एक और लाल आंखें पानी के नीचे से झांक रही थी। ऐसी ही और डरावनी कहानियां देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।